तुमने खबर तो सुनी ही होगी, जंभाई लगती है। ये हमारे दिमाग को ठंडा रखने का तरीका है। पर क्यों? जंभाई दोस्त दिमाग का एक सीक्रेट हैंडशेक जैसा है। जब तुम किसी को जंभाई लेते देखते हो, तुम्हारा दिमाग सोचता है, अरे शायद मुझे भी ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए। इसे कहते हैं कंटेजियस यॉनिंग, और ये हमारा तरीका है अलर्ट और कनेक्टेड रहने का। तो अगली बार मीटिंग में जंभाई आए तो साइंस को दोष दो, और शायद बोरिंग मीटिंग को भी।